Hello children, how are you all? I hope you all are fine. So children, welcome back to our English class of class 3. Today we will be seeing a story about butterfly, the yellow butterfly. Before that, let's go through a small poem. Shall we start? Let's start. So children, please repeat after me. Butterfly, butterfly, flutter around. Butterfly, butterfly, touch the ground. Butterfly, butterfly, fly so free. Butterfly, butterfly, land on me. Butterfly, butterfly, reach the sky. Butterfly, butterfly, say goodbye. Shall we repeat once? Butterfly, butterfly, flutter around. Butterfly, butterfly, touch the ground. Butterfly, butterfly, fly so free. Butterfly, butterfly, land on me. Butterfly, butterfly, reach the sky. Butterfly, butterfly, say goodbye. So children, did you like the poem? So shall we move to our story now? The story is about butterfly. Then the title of the story is The Yellow Butterfly. So let's start. So here is our story. The Yellow Butterfly. A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. Sonu saw the butterfly. He ran to catch it. The butterfly flew to the rose bed. It sat on a red rose. Now I can catch it, said Sonu. He walked slowly and silently to catch the butterfly. He came closer, closer and still closer, but then off flew the butterfly. Where did the butterfly go? Near the garden was a pond. In the pond was a white lotus. Around it grew round leaves. They floated in the water. The butterfly sailed on a floating leaf. Sonu went splash into the water and off flew the butterfly. Where was it? Sonu looked up. He looked down. Near the wall was a peach tree. It had pink flowers. The butterfly sat on a pretty flower. I can catch you, shouted Sonu. He climbed up the tree. Up, up he climbed. But back it flew down from the tree. Sonu jumped down too. He chased the butterfly. From the rose to the lotus and up the peach tree. But he could not catch the butterfly. Sonu could not see it at all. He looked everywhere. At last, he saw the butterfly. There was a big spider's web in the peach tree. The butterfly was caught in the spider's web. It looked sad as it tried to escape. It fluttered its wing. It twisted and turned, but it could not escape. The spider's web held it tight. Poor butterfly. In the middle of the web was a big spider. It looked hungry. It wanted to catch the butterfly. Closer and closer crawled the black spider. Before the hungry spider could grab it, Sonu ran and he caught the butterfly. It was so pretty. It had brown spots on its yellow wings. Sonu loved the little butterfly, but it looked sad in Sonu's hand. Sonu wanted it to be happy. Go, said Sonu. Fly away. He let the butterfly go. It sat on the red rose. It flew to the peach tree and then sailed on a lotus leaf. It flew merrily from flower to flower. Sonu watched it fly and fly.
The butterfly flew all around Sonu's garden, happy and free once again. So children, shall we go to the meaning now? Here, the yellow butterfly. A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. Sonu saw the butterfly. So, where was the butterfly? The butterfly was in Sonu's garden. And the color of butterfly was yellow. Then Sonu saw the butterfly. Sonu ne butterfly ko dekha. Butterfly jante hai aap log? Titli. और इस कहानी में जिस तितली का हम बात कर रहे हैं वो किस कलर का था? येलो, यानी पीला कलर का, पीले रंग का बटरफ्लाई तितली. He ran to catch it. अब जैसे तितली आपको दिखती है तो आप क्या करते हैं? सबसे पहले उसको पकड़ने के लिए भागते हैं ना, उसी तरह सोनू भी उसके पीछे पीछे भागा. He ran to catch it. क्या करना चाहता था सोनू? He wanted to catch the butterfly. उसे पकड़ना चाहता था. The butterfly flew to the rose bed. अब butterfly उड़कर कहाँ चला गया? Rose bed, यानी गुलाब का bed. Bed यानी बहुत सारा गुलाब के पेड़ जब एक साथ होते हैं तो एक bed की तरह नजर आते, पलंग के बिस्तर की तरह, है ना? उसके ऊपर जाकर वो butterfly बैठ गया. It sat on a red rose. वो butterfly जाकर एक red rose, गुलाब का, जो लाल रंग का गुलाब, उसके ऊपर जाकर वो बैठ गया. Now I can catch it, said Sonu. He walked slowly and silently to catch the butterfly. अब जैसे ही वो लाल गुलाब के ऊपर बैठ गया butterfly, सोनू के दिमाग में आया कि अब मैं आसानी से उसे पकड़ सकता हूँ. तो वो कैसे गया? क्या वो चिल्ला कर जाएगा? नहीं, वो silently, एकदम चुपचाप और slowly, धीरे धीरे उसे जाकर पकड़ने की कोशिश कर रहा था. He came closer, closer and still closer, but then वो धीरे धीरे उसके नजदीक, closer यानी बहुत करीब, और करीब मतलब करीब करीब जा रहा था. तभी अचानक क्या हुआ? उसके बाद off flew the butterfly. Where did the butterfly go? Near the garden was a pond. In the pond was a white lotus. अब जैसे ही सोनू उस बटरफ्लाई के नजदीक और नजदीक जाने लगा, वो बटरफ्लाई ऑफ फ्लू द बटरफ्लाई मतलब उड़ गई वो बटरफ्लाई. और कहाँ गई? नियर द गार्डन वॉज ए पॉन्ड. सोनू का जो गार्डन था उसके नजदीक में एक पॉन्ड था. पॉन्ड यानी तालाब. उस तालाब के अंदर क्या था? इन द पॉन्ड वॉज ए वाइट लोटस. और उस तालाब में क्या था? एक वाइट रंग का लोटस, सफेद रंग का कमल, कमल का फूल, उसे कहते हैं लोटस. अराउंड इट ग्रू राउंड लीव्स. और आपने देखा होगा लोटस के आसपास पत्ती कैसा होता है? लंबा होता है, नाटा होता है, मोटा होता है, राउंड होता है, गोल, है ना? गोल पत्तियां होता है लोटस का. तो अराउंड इट ग्रू राउंड लीव्स. उस लोटस के आसपास राउंड लीव्स थे. दे फ्लोटेड इन द वॉटर. और वो सारे पत्तियां दे वे फ्लोटिंग, तैर रहे थे पानी में, है ना? The butterfly sailed on a floating leaf. Sonu went splash into the water and तब वो butterfly किसके ऊपर जाकर बैठ गया? वो जो round leaf था उसके ऊपर जाकर butterfly बैठ गया. अब सोनू उसे पकड़ना चाहता है तो वो क्या किया उसने? वो splash into the water, पानी में कूद गया पकड़ने के लिए. तभी क्या हुआ? Off flew the butterfly. Again, butterfly उड़ गई. जैसे ही सोनू पानी में गया, splash हुआ water और butterfly उड़ गई, है ना? Where was it? अब वो कहाँ गई? सोनू looked up. He looked down. Near the wall was a peach tree. अब जब पानी में splash हुआ, butterfly उड़ गया, सोनू यहाँ वहाँ ऊपर नीचे up down सब जगह देखने लगा. उसके बाद Near the wall was a peach tree. दीवार के नजदीक में क्या था? Peach tree. Peach जानते हैं आप लोग? Peach आड़ू के फल को peach कहते हैं. उसका एक पेड़ था वहां पे. It had pink flowers. और उसमें किस रंग का फूल था? Pink. है ना, गुलाबी रंग का फूल है उस पेड़ पे. The butterfly sat on a pretty flower. अब तितली जो थी वो उड़कर जाकर कहाँ बैठ गई? उस पिंक फ्लावर में, एक सुंदर सा प्रिटी फ्लावर के ऊपर जाकर बैठ गई.
अब फिर सोनू क्या करेगा, उसके पीछे भागेगा, है ना, वो तो पकड़ना चाहता है उसको। चलिए देखते हैं। आई कैन कैच यू, शाउटेड सोनू। ही क्लाइम्ड अप द ट्री, अप अप ही क्लाइम्ड, बट बैक इट फ्लू डाउन फ्रॉम द ट्री। सोनू जंप डाउन टू, ही चेज द बटरफ्लाई। उसके बाद क्या हुआ, सोनू ने कहा आई कैन कैच यू, मैं तुम्हें पकड़ सकता हूं। शाउटेड सोनू, वो चिल्लाने लगा खुशी से, क्यों, अब उसे लगा कि वो आसानी से उस जो फूल के ऊपर जाकर बटरफ्लाई बैठा था वहां से वो आसानी से उसे पकड़ लेगा। ही क्लाइम्ड अप द ट्री, वो धीरे धीरे पेड़ में चढ़ने लगा क्योंकि वो पकड़ना चाहता था उसे। अप अप ही क्लाइम्ड, ऊपर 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 पेड़ के ऊपर चढ़ते गया। लेकिन तभी क्या हुआ, बट बैक इट फ्लू डाउन फ्रॉम द ट्री। जैसे सोनू ऊपर चढ़ने लगा, बटरफ्लाई वहां से नीचे आ गई, पेड़ से उड़कर नीचे आ गई। सोनू जंप डाउन टू, अब वो सोनू उसे पकड़ने के लिए पेड़ के ऊपर से नीचे कूद गया, जंप किया उसने, कूद गया वो। ही चेज द बटरफ्लाई, सोनू चेज द बटरफ्लाई, चेज यानी पीछा करना, किसी का पीछा करना उसे क्या कहते हैं, चेजिंग, है ना, वो बटरफ्लाई को चेज करने लगा। फ्रॉम द रोज टू द लोटस एंड अप द पीच ट्री, बट वो उसे कहां कहां पकड़ने लगा, कहां कहां ढूंढा उसने, फ्रॉम द रोज, है ना, गुलाब में, गुलाब के फूल में बैठा था। उसके बाद वहां से कहां गया वो, लोटस, फिर अप द पीच ट्री, आड़ू के पेड़ के ऊपर गया वो। बट ही कुड नॉट कैच द बटरफ्लाई, लेकिन वो उसे फिर भी नहीं पकड़ पाया। वो पहले गुलाब में गया, उसके बाद लोटस पे आया, फिर पीच ट्री में गया, वहां से भी वो नीचे कूद गया, तब भी बटरफ्लाई उसके हाथ नहीं आए। उसके बाद सोनू कुड नॉट सी इट एट ऑल, सोनू धीरे धीरे उसे दिखाई देना भी बंद हो गया वो बटरफ्लाई, क्योंकि वो इतना स्पीड से भाग रहा था ना बटरफ्लाई, तो सोनू को दिख भी नहीं रहा था। ही लुक्ड एवरीवेयर, एट लास्ट ही सॉ द बटरफ्लाई, और सोनू उसे सब जगह, एवरीवेयर, सारे जगह ढूंढने लगा, तब भी उसको नहीं दिख रहा था। अचानक उसे ही सॉ द बटरफ्लाई, उसे वो बटरफ्लाई दिखाई दे दी। उसके बाद वो क्या करेगा, वो तो उसके पीछे फिर से भागेगा, है ना। देयर वॉज अ बिग स्पाइडर्स वेब इन द पीच ट्री, द बटरफ्लाई वॉज कॉट इन द स्पाइडर्स वेब। ये जो बटरफ्लाई है ये स्पाइडर के वेब में, यानी जाल में, मकड़ी का जाल में फंस गया। इट लुक्ड सैड, और वो बहुत दुखी लग रही थी, क्यों, क्योंकि वो बहुत कोशिश कर रही थी बचने का। एज इट ट्राइड टू एस्केप, एस्केप यानी बचने का कोशिश कर रही थी। इट फ्लटर्ड इट्स विंग, फ्लटरिंग, फ्लटरिंग हमने पढ़ा था ना, क्या है फ्लटरिंग, अब जब आप बहुत सारे मछलियां जाल में फंस गए थे, दे वे फ्लटरिंग, है ना, बहुत चटपटाना, अपना जान बचाकर चटपटाना। इट फ्लटर्ड इट्स विंग, ऐसे से अपने विंग्स को मार रहे थे, क्यों, क्योंकि वो बचना चाहती थी। इट ट्विस्टेड एंड टर्न, और बचने की कोशिश में वो ट्विस्ट और टर्न, घूम घूम के कोशिश कर रही थी। बट इट कुड नॉट एस्केप, लेकिन वो बच नहीं पाई बटरफ्लाई। द स्पाइडर्स वेब हेल्ड इट टाइट, जब ये मकड़ी का जो जाल था उसमें ये बटरफ्लाई फंस गया, वो बुरी तरह फंस गया, और वो जाल उसे टाइट से पकड़ कर रखा था, हेल्ड इट टाइट। पुअर बटरफ्लाई, बिचारी है ना ये बटरफ्लाई। इन द मिडल ऑफ द वेब वॉज ए बिग स्पाइडर, और इस मकड़ी का जो जाल है उसके बीच में कौन था, बिग स्पाइडर, एक बड़ा सा मकड़ी। इट लुक्ड हंग्री, और देखकर ऐसा लग रहा था कि उसे, शी वॉज हंग्री, उसे भूख लग रहा है बहुत। इट वॉन्टेड टू कैच द बटरफ्लाई, वो क्या करना चाहता था, वो इस बटरफ्लाई को कैच करना, पकड़ना चाहता था। क्लोजर एंड क्लोजर क्रॉल्ड द ब्लैक स्पाइडर, धीरे धीरे वो जो ब्लैक कलर का स्पाइडर था वो तितली के, बटरफ्लाई के बहुत करीब आने लगा। बिफोर द हंग्री स्पाइडर कुड ग्रैब इट, सोनू रैन, एंड इससे पहले कि मकड़ी इस बटरफ्लाई को पकड़ पाता, उससे पहले सोनू वहां से दौड़ा
और उसने क्या किया, he caught the butterfly, और उसने उस butterfly को पकड़ लिया. It was so pretty, और जैसे ही उसने हाथ में उठाया, उसने देखा वो जो बटरफ्लाई है, it was very pretty, बहुत सुंदर थी वो. It had brown spots on its yellow wings, जैसे कि हमने शुरू में देखा था the color of butterfly was yellow and it had brown spots, उसमें brown color के spots थे. सोनू loved the little butterfly. सोनू को ये छोटी सी तितली बहुत पसंद आई. But it looked sad in Sonu's hand. लेकिन जब भी हम किसी जानवर को पकड़ कर रखते हैं, क्या उस जानवर को खुशी मिलती है या उन्हें अच्छा नहीं लगता? उन्हें अच्छा बिल्कुल नहीं लगेगा, क्योंकि अगर आपको कोई पकड़ कर रख दे तो आपको अच्छा लगेगा नहीं. उसी तरह इस तितली को भी जब सोनू ने पकड़ा तो उस तितली को अच्छा नहीं लग रहा था. She was sad, वो बहुत दुखी थी. सोनू wanted it to be happy, लेकिन सोनू क्या चाहता था? सोनू चाहता था कि वो बटरफ्लाई हैप्पी हो जाए, खुश हो जाए. तो उसके लिए उसने क्या किया? Go said सोनू, fly away. He let the butterfly go. तो वो बटरफ्लाई को खुश देखना चाहता था, इसलिए उसने क्या कहा? Go. Go यानी जाओ. Fly away, उड़ जाओ. उसने बटरफ्लाई को छोड़ दिया और कहा जाओ, उड़ जाओ. He let the butterfly go. उसने बटरफ्लाई को जाने दिया. It sat on the red rose. It flew to the peach tree and then sailed on a lotus leaf. अब क्योंकि वो बटरफ्लाई बच गई, वो खुशी से कहाँ कहाँ गई? पहले रेड रोज, रेड कलर के लाल रंग का गुलाब के पास गई. उसके बाद वहां से वो पीच ट्री में गई और उसके बाद वो लोटस के लीफ, कमल का जो पत्ता था, उस पर सेल करने लगी, तैरने लगी. इट फ्लू मेरिली फ्रॉम फ्लावर टू फ्लावर. सोनू वॉच्ड इट फ्लाई एंड फ्लाई. अब वो जो बटरफ्लाई थी वो खुशी से एक फ्लावर से दूसरी फ्लावर, यहाँ वहां सब जगह दौड़ने लगी, है ना. उसके बाद सोनू वॉच्ड इट फ्लाई एंड फ्लाई. अब सोनू वहां खड़े होकर उसे उड़ता हुआ और उड़ता हुआ देख रहा था. सिर्फ द बटरफ्लाई फ्लू ऑल अराउंड सोनूज गार्डन. अब पूरे गार्डन में, सोनू का जो पूरा बगीचा था, उस पर वो बटरफ्लाई खुशी से यहाँ वहां सब जगह उड़ने लगी, हैप्पी एंड फ्री वंस अगेन. अब इतने देर जब तक वो सोनू के पास हाथ में थी, तब वो कैसे थी? सैड. लेकिन अब वो कैसी है? हैप्पी एंड फ्री. हैप्पी यानी खुश और फ्री यानी आजाद. आजाद होकर वो बहुत खुश थी. आपको स्टोरी कैसा लगा? डिड यू लाइक द स्टोरी चिल्ड्रेन? यस. लेट्स डू द एक्सरसाइज नाउ. बिफोर द एक्सरसाइज चिल्ड्रेन, लेट्स सी द न्यू वर्ड्स नाउ. फर्स्ट वन इज फ्लोट. फ्लोट यानी तैरना. देखो ये पत्ती कैसे तैर रही है ना पानी में, तो द लीफ इज फ्लोटिंग. नेक्स्ट वन इज पॉन्ड. पॉन्ड यानी तालाब. उसके बाद यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है? ये जो फ्रूट है इसे पीच कहते हैं. पीच यानी आड़ू. आड़ू का जो फल है उसे पीच कहते हैं. इसी के पेड़ पर तितली चढ़ गई थी. फ्लटर, मैंने बताया ना, फ्लटर यानी छटपटाना, अपने पंख को ऐसे से स्पीड करना. देखो यहाँ पे ये जो चिड़िया है ये क्या करी, अपने पंख को फ्लटर कर दी. क्लाइम, सोनू इसी तरह पेड़ के ऊपर चढ़ गया, तो उसे क्लाइम कहते हैं. कैच, ये तो आप लोग जानते हैं, आप लोग बॉल को क्या करते हैं? कैच करते हैं, पकड़ना. तो यहाँ पे ये बच्ची क्या कर रही है? ये देखो तितली को पकड़ रही है. शी इज कैचिंग द बटरफ्लाई. शाउट, ये तो आप लोग सभी करते हैं क्लास में, चिल्लाना, है ना. मिडिल, मिडिल यानी बीच में. यहाँ पे देखो लेफ्ट राइट मिडिल, मिडिल मतलब बीच. चेज, चेज यानी पीछा करना. जैसे ये बच्चा बटरफ्लाई का पीछा कर रहा है, तो ही इज चेजिंग द बटरफ्लाई. चेज. वंस अगेन शैल वी रिपीट? फ्लोट, पॉन्ड, पीच, फ्लटर, क्लाइम, कैच, शाउट, मिडिल, चेज. टू मोर आर देयर. एस्केप, एस्केप यानी बच जाना, जान बचाकर बच जाना. ट्विस्ट, ट्विस्ट मुड़ना. ओके, एस्केप एंड ट्विस्ट.
Shall we do exercise now? Children, our next exercise is reading is fun. So we will do question answer now. First question is, where did Sonu first see the yellow butterfly? Sonu ne sabse pehle yellow butterfly ko kahan pe dekha tha? Sonu saw the yellow butterfly first in his garden. तो सोनू ने सबसे पहले बटरफ्लाई को अपने गार्डन में देखा था. नेक्स्ट वन इज नेम थ्री प्लेसेस वेयर द बटरफ्लाई रेस्टेड. अब आपको तीन ऐसे जगह बताना है जहां पे बटरफ्लाई रेस्ट करने गया था. बटरफ्लाई रेस्टेड ऑन रोज बेड. सबसे पहले रोज बेड के ऊपर बैठा. देन ऑन लोटस लीफ एंड ऑन फ्लावर ऑफ पीच ट्री. सबसे पहले रोज बेड, उसके बाद लोटस लीफ, उसके बाद पीच ट्री का जो फ्लावर था पिंक उसके ऊपर बैठा. तो बटरफ्लाई रेस्टेड ऑन रोज बेड ऑन लोटस लीफ एंड ऑन फ्लावर ऑफ पीच ट्री. थर्ड वन इज व्हाई डिड सोनू चेज द बटरफ्लाई. सोनू बटरफ्लाई के पीछे क्यों भाग रहा था? सोनू चेज द बटरफ्लाई टू कैच इट, क्योंकि वो उसे पकड़ना चाहता था. नेक्स्ट क्वेश्चन, Why did Sonu let the butterfly go? अब फिर उसने उसको जाने क्यों दिया? Sonu let the butterfly go because he wanted to see it happy. क्योंकि वो सोनू के हाथ में कुछ नहीं था, वो खुश देखना चाहता था, इसीलिए जाने दिया. So shall we see the next exercise? So here is talk time. If you were a butterfly, how would you feel if you were caught? अब आपको बताना है. वी विल डिस्कस क्या इफ यू वेर अ बटरफ्लाई. अगर आप एक तितली होते तो हाउ वुड यू फील इफ यू वेर कॉट, और आप पकड़े जाते तो आपको कैसा लगेगा? हाउ विल यू फील चिल्ड्रन? वी विल नॉट फील गुड, है ना. वी विल फील सैड कि हम पकड़े गए. अभी आपको कोई पकड़ कर रखा है तो आपको कैसा लगेगा? बहुत दुख होगा, है ना, तकलीफ होगी. तो अगर हम बटरफ्लाई होते and if we get caught then we will feel sad and we will feel disturbed, hai na. So next one is why did the butterfly go to the flowers in the garden. ab aap bataiye ki wo jo butterfly thi wo pure bagiche mein flowers ke paas kyon gayi. titliyan phool ke paas kyon jaate hain? kyunki wo uska ras choosate hain, hai na. butterfly this guy नेक्टर्स फ्रॉम द फ्लावर्स. तो उस लिए बटरफ्लाई जो थी वो फ्लावर्स के पास गई. से दीज सेंटेंसेस अलाउड. नाउ व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू से दीज सेंटेंसेस लाउडली. बटरफ्लाईज कैन फ्लाई, बर्ड्स कैन फ्लाई, काइट्स कैन फ्लाई, एरोप्लेन्स कैन फ्लाई. कैन वी फ्लाई? नो वी कांट. वी कैन फ्लाई इन एन एरोप्लेन. लेट्स रिपीट वंस. बटरफ्लाईज कैन फ्लाई, बर्ड्स कैन फ्लाई, काइट्स कैन फ्लाई, एरोप्लेन्स कैन फ्लाई. कैन वी फ्लाई? नो वी कांट. वी कैन फ्लाई इन एन एरोप्लेन. सो दीज आर द थिंग्स दैट कैन फ्लाई. व्हाट आर दे? बटरफ्लाई, बर्ड्स, काइट्स एंड एरोप्लेन्स. बट कैन वी फ्लाई? No, can you fly children? No, we can't fly. We can fly in an aeroplane. If we sit in an aeroplane, then we can fly. Otherwise, can we fly? No. Okay children, let's move ahead. Next one is, let's write. Write the sentences in proper order using these words to help you. So these are the words for your help. What are they? First one is first. Then, after this. Finally, there are four words. What you have to do? You have to write these sentences in correct order using 1, 2, 3, 4, these four words. Okay, children? So first is, finally, I dress up and go to school. Then I brush my teeth and have a bath. First of all, I get out of bed. After this, I eat my breakfast. So, for that, लेट्स डिस्कस अबाउट द मीनिंग फर्स्ट. फर्स्ट यानी सबसे पहले. देन फिर. आफ्टर दिस उसके बाद. फाइनली मतलब लास्ट में.
तो ये जो वर्ड्स है इसको आप यूज करके दोबारा लिखेंगे. तो आप बताइए, टेल मी चिल्ड्रन, विच वन विल कम फर्स्ट? ऑब्वियसली द वर्ड फर्स्ट इज गिवन हियर, सो वी विल राइट फर्स्ट दिस वन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई गेट आउट ऑफ बेड. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट डू यू डू इन द मॉर्निंग? यू गेट आउट ऑफ बेड. सो वी विल राइट दैट फर्स्ट. First of all, I get out of bed. जैसे हम हिंदी में बोलते हैं एक वाक्य के बाद फिर, मतलब फिर उसके बाद क्या हुआ, तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे? Then. Then I brush my teeth and have a bath. तो उसी को लिखेंगे. Then I brush my teeth first of all I get out of bed. Then I brush my teeth and have a bath. After this, मतलब उसके भी बाद में क्या करते हैं? तो we will write after this I eat my breakfast. I eat my breakfast. अब बचा क्या है? फाइनली. फाइनली यानी लास्ट. लास्ट में हम क्या करते हैं? तो वी विल राइट फाइनली, सबसे लास्ट. फाइनली आई ड्रेस अप एंड गो टू स्कूल. फाइनली आई ड्रेस अप एंड गो टू स्कूल. सो चिल्ड्रेन, लेट्स रिपीट वंस अगेन. फर्स्ट ऑफ ऑल आई गेट आउट ऑफ बेड. देन आई ब्रश माई टीथ एंड हैव अ बाथ. आफ्टर दिस आई ईट माई ब्रेकफास्ट. फाइनली आई ड्रेस अप एंड गो टू स्कूल. सो चिल्ड्रेन, व्हाट वी हैव डन, वी हैव यूज दीज फोर वर्ड्स एंड वी हैव written the sentences again. Okay, so we have come to the closing part. I hope you will be writing the question answers and these exercises in your notebook, and I hope you have learned this well. So we will meet in the next chapter and with a fresh start. Till then, stay safe. Bye bye.